अमरावती मध्यवर्ती बस स्थानक येथे गेल्या पस्तीस वर्षापासून प्रवाशांच्या सेवेत संत श्री सीतारामदास बाबा पानपोई सुरू करण्यात आली स्वर्गीय चुन्नीलाल मंत्री यांनी या उपक्रमाची सुरुवात केली असताना त्यांच्या पश्चात आजही या ठिकाणी उत्कृष्ट सेवा सुरूच आहे येथे पानपोईच नाही तर दररोज लाडू मठ्ठाचे वितरण सुद्धा केले जातात दररोज हजारो प्रवाशी येथे पिण्याच्या पाण्याचा आणि प्रसादाचा लाभ घेत आहे चुन्नीलाल मंत्री यांच्या पश्चात आता सायत येथील गोपीदास राठी हे आपल्या मित्रासोबत पानपोई उपक्रम उत्तमरित्या सांभाळीत आहे रोजी भट्ट हीच उत्कृष्ट समाजसेवा पाहून शनिवार सकाळी समाजसेवक चंद्रकुमार उर्फ लप्पीसेठ जाजोदियासह सुश्री मंगलाश्री जी यांनी सदिच्छा भेट देऊन सर्वांचे अभिनंदन केले सेवा देणाऱ्या सर्व कर्मचाऱ्यांना चंद्रकुमार जाजोदिया यांच्या हस्ते भेटवस्तू प्रदान करून सर्वांचे अभिनंदन करण्यात आले एकशे एक राजन भरून दररोज पाणी वाटप करून हजारोंची तहान भागवणाऱ्या या समाजसेवी कार्यक्रमाचे चंद्रकुमार जाजोदिया आणि सुश्री मंगलाश्री यांनी आपल्या प्रतिक्रियेच्या माध्यमातून अभिनंदन केले जय गुरुदेव सद्गुरु परमपूज्य गुरुवर संत सीताराम दाजी बाबा की यहाँ पर लगभग गत पैंतीस वर्षों से ये जल सेवा का यहाँ पर वितरण हो रहा है और पहले ये जो लाल जी मंत्री इनके ये बाबूजी जी संभालते थे और आज आदरणीय श्री गोपाल दास जी राठी शायद वाले और उनकी उन्होंने कहा कि उनकी 80 लोगों की उनकी टीम है और बहुत कुछ तो यहाँ पर सत्तर वर्ष जिनके आयु है उम्र वाले लोग भी यहाँ पर सेवा दे रहे हैं और धूप में सेवा दे रहे हैं तो ये बहुत ही सराहनीय कार्य है और ये सदगुरु की कृपा ही है जो उनसे ये कार्य करवा रही है और आज यहाँ पर हमारे बीच में यहाँ पर इस पानभ पर लम्बी सेठ जी जा भी आए हैं वो जो चांदाजन की भी यहाँ पर सेवा रहती है भाभी भी यहाँ पर है तो बहुत खुशी की बात है कि जल सेवा यहाँ पर हो रही है और बहुत ही पूरा शहर नहीं अमरावती शहर नहीं अमरावती ज़िला पूरा विदर्भ यहाँ पर पानी की सेवा उसको मिलती है यहाँ पर तो बहुत खुशी की बात है और ये सदगुरु की ही है जो निरंतर सेवा चलती है और सदगुरु के चरणों में प्रार्थना है कि निरंतर सेवा चलती रहे माहेश्वरी समाज के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि आज सभी माहेश्वरी समाज पूरा समस्त हमारे देश के भारत देश के सभी समाज, महेश्वर समाज को मैं महेश जयंती की बहुत बहुत हार्दिक बधाई देती हूँ सर्वप्रथम सभी को आज महेश जयंती की शुभकामनाएं देता हूँ बड़ा ही शुभ दिन है यह भारत के इतिहास में पूरा महेश्वरी समाज पूरे भारत में ही नहीं पूरे विश्व में अपने अलौकिक कर्मों से अपनी सेवा भावना से अपनी उद्योग भावना से अपनी व्यापार की भावना से अपनी सरकारी की भावना से पूरे विश्व में प्रसिद्ध और अपने कर्म के बल पर जिस समाज ने अपनी एक पहचान अलग बनाई है ऐसे समस्त महेश्वरी बंधुओं को मैं नमन करता हूँ आज मुझे यहाँ पर इस पानकोई पर बस स्टैंड के अमरावती का जो मुख्य बस स्टैंड है मालकीगृढ़ के सामने वहाँ आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ यहाँ पर मुझे गोपाल भाऊ राठी और उनके परिवार ने बताया सब अस्सी सहयोगी उनके साथ यहाँ कार्यरत है पूरा समाज अद्भुत है प्रतिदिन करीब चौदह हज़ार लीटर पानी का यहाँ पर लोगों को बहुत ही शास्त्रोक्त ढंग से ठंडा करके पिलाया जाता है मैं गोपाल भैया पहले में यह गोपाल बहू राठी और पूर्व में यह हमारे चंडीलाल जी मंत्री द्वारा इसे पूरी टीम के साथ चलाया जाता था यहाँ पर हमारे संतों का आशीर्वाद मंगला है मंगलाश्री जी यहाँ उपस्थित है यहाँ पर आज प्रसाद का भी मैंने आनंद लिया सबकी सेवा अद्भुत है अतुलनीय है अकल्पनीय है मैं सबको प्रणाम करता हूँ धन्यवाद मैं ओम प्रकाश चांडक सीताराम बाबा पानकोई के लिए बहुत बहुत सभी जो लोग जो आते हैं यहाँ पे पिछले पैंतीस सालों से ये अविरत सेवा चल रही है सीताराम बाबा की आशीर्वाद से और यहाँ पहले चुन्नीलाल जी मंत्री पूरा ये पानकोई का संभालते थे हम लोग सहयोगी यहाँ काम करते थे गोपाल बाबू लाठी सहायता वाले और उनकी पूरी टीम यहाँ पे सेवा देती है साथ में उनके अस्सी लोग दिन रात यहाँ पे आते हैं और 24 घंटे पानपुई चलने वाली ये हमारा की पूरे विदर्भ की एक में पानपुरी पान है हमारे लिए बहुत खुशी की बात है आज तो हमारे बीच में लप्पी भैया जादू भैया सुश्री सुश्री मंगलाश्री जी सुश्री मंगलाश्री जी वो भी यहाँ पधारी है और ये पानपुरी अविरत चल रही है पिछले पैंतीस साल से सीताराम बाबा के आशीर्वाद से चल रही है धन्यवाद ये महेंद्र बुतड़ा समाजसेवक सेवक ओम प्रकाश चांडक रमेश मालानी प्रदीप मुंदड़ा योगेश करवा रिद्धिपुर वाले ओम प्रकाश चांडक ओम प्रकाश अग्रवाल सह अनेक सेवाधारी उपस्थित होते